Assalamu alaikum, dear Sham stars. I hope you all are doing good. Today I am going to teach you the short sound of E. Short sound of E is eh. E की जो short sound है वो eh है. जब भी हम eh के साथ कोई और letter join करते हैं तो यहाँ पे जैसे किया हुआ है ब, तो ये बन जाता है eh ब, ab. eh प्लस ब सेज एब. इससे पहले हमने पढ़ा था शॉर्ट साउंड ऑफ ए की शॉर्ट साउंड है ए, वैसी ई की शॉर्ट साउंड है ए ब एब, व ए ब वेब, ए न एन, ड ए न डेन, फ ए न फैन, ह ए न हैन, म ए n men, p e n pen, t e n ten, e t at. When we join e and t, it gives sound at. b e t bet, g e t get, j e t jet, l e t let, m e t met, n e t net, p e t pet, s e t set, v e t vet, w e t wet, y e t yet, e d ed. E plus d says ed. b e d bed, l e d led, r e d red, t e d ted, w e d wed, e g egg, b e g bag, l e g leg, p e g peg. इनको बोलते हैं CVC वर्ड्स. CVC मैंने कल भी बोला आप लोगों को क्या होते हैं CVC वर्ड्स. CVC वर्ड्स मीन्स कॉन्सोनेंट वॉवल कॉन्सोनेंट. मतलब जिस वर्ड में पहला लेटर कॉन्सोनेंट आएगा, दूसरा है वॉवल और लास्ट वाला फिर से कॉन्सोनेंट, उनको बोलते हैं CVC वर्ड्स. मतलब कॉन्सोनेंट वॉवल कॉन्सोनेंट वर्ड्स. तो अब आप इन्हीं साउंड्स पे 10 वर्ड्स बनाएंगे. एब साउंड पे एन, एट, एड, एग अपनी नोटबुक पे. थैंक यू.